हाँ 6.5 घंटे। बर्फल की मशीन है 1.5 kg की। जब हम स्टार्ट कर रहे हैं प्रॉब्लम ये आ रही है, इसमें ये आवाज़ कर रही है, कब से ड्रेस कर रही है। इसका हो गया गेयर बक्सा खराब, गेयर बक्सा चेंज करेंगे। दोनों जा रहे होते, देखते हैं, बखेरते हैं थोड़ी देर में। इसको खोलते हैं, रिमूव करते हैं। पहले इसकी पुली रिमूव करनी पड़ती है पहले। इसकी पुली भी कट चुकी है। चलो देखते हैं। रिमूव नल डालते हैं, बक्सा टूट गया है। ये टूट गया यहाँ से, ये पीले हो गए इसमें। टिक लगा लें पहले। आवाज़ तो नहीं कर रही है। चलो दे रहे हो आपने, बात कर देखिए।